नमस्ते, यू वॉचिंग समीर जसूजा प्रॉप एक्विटी एंड आई एम समीर योर रियल एस्टेट फ्रेंड, रियल एस्टेट फिलोसोफर एंड रियल एस्टेट गाइड। अक्रॉस इंडिया मिलियंस ऑफ फैमिलीज गेट कॉट इन अ वेब ऑफ अनसर्टनिटी एंड फ्रस्ट्रेशन। द प्रॉमिस ऑफ अ न्यू होम, अ सेफ हेवन फॉर देयर लव्ड वंस, हैज टर्न्ड इनटू अ नाइटमेयर फॉर मेनी। 1 in 5, and that's 20% of all the home buyers who buy under construction properties, do not even get their homes into which they have put their entire lifetime savings. And what about the balance 4 out of 5? Those home buyers have to suffer humongous delays in getting their apartments, causing them huge financial burdens and emotional trauma. Did you know that a staggering 4.5 lakh homes valued at over 5 lakh crores are stalled and not delivered even after 10 years. The situation is so grave that some of them have even passed away waiting endlessly for their home. Added to that, limited access to reliable information on the construction progress and project timelines leaves people uncertain, deeply stressed and in the dark. Concerns about developer track record and financial viability of the project because of possible diversion of funds, lack of execution capability and other reasons further cause anxiety to these families, and in return unko milti hai tareek pe tareek pe tareek. Let me tell you, this isn't just data. This represents the shattered hopes and extreme plight of people who trust in the developer and the system. Welcome to Prop Alert, a service that we will be launching shortly, where we aim to help you in your journey as a home buyer and handhold you in every which way by providing you all the insights that have never existed and giving you timely alerts, signals and warnings about anything that is going wrong once you have purchased an under construction property in any project across 44 cities. Not only will we give you early alerts at the right time, we will also help you take the right decision, like whether to exit or take any other timely action, so that your lifetime earnings invested in your property are protected at all times. Why us? Because we have been tracking over 1,73,000 projects of over 57,000 developers for more than 16 years. Not only this, we work with over 100 banks and financial institutions providing this critical information. We have more than 400 civil engineers on the ground tirelessly monitoring the progress of every project and raising alarm bells whenever needed. Starting today is a new series where we speak to such home buyers and hear personal stories of their trauma. Join us in shedding light on the struggles faced by these people and the critical support needed to rebuild trust and turn the dream of home ownership into a reality once again. Aaj hamare saath hai Mr. Praveen Chaudhary, jo un lakhon customers mein se ek hai jinhone ek under construction property khari thi ek bade project mein, aur unko 10 saal ho gaye hain aur aaj bhi unko apna ghar mil nahi paya hai. To chaliye ab Mr. Praveen Chaudhary se डायरेक्टली समझते हैं कि उनकी पूरी जर्नी कैसी रही है आज तक और उनको क्या लगता है आगे होने वाला है. वेलकम मिस्टर प्रवीण चौधरी. आई कंप्लीटली अंडरस्टैंड योर पेन. आई हैव आल्सो गॉन थ्रू समथिंग सिमिलर लाइक दिस, बट आई वुड लव टू नो फ्रॉम यू हाउ दिस जर्नी स्टार्टेड एंड वेयर वी आर राइट नाउ. सो लेट्स स्टार्ट विद हाउ डिड यू चूज द प्रोजेक्ट, हाउ डिड यू चूज द डेवलपर, how did you choose the location, and what were the reasons for you to buy this property? Okay, firstly, thank you, Sameer, for calling me in this show. And I feel that this will give voice to a lot many people like me. And before that, I must congratulate you for getting very, very contemporary and relevant topics on your forum. And I follow you. Thank on you your so much. YouTube. शुरू से शुरुआत करते हैं. कि आपने जब ये प्रॉपर्टी जीरो इन करी तो
तो आपके साथ कोई प्रॉपर्टी ब्रोकर थे जिन्होंने ये प्रॉपर्टी आपको रेकमेंड की थी? मैं कई ब्रोकर्स के टच में था और उनमें से एक ब्रोकर ने मुझे जो बताया तो मैं इस प्रॉपर्टी के लिए कन्विंस हुआ था। ओके एंड जब आप प्रॉपर्टी के लिए कन्विंस हुए थे तो लगभग ये कौन सा साल था? ये 2012, समर अराउंड 2012 की बात है। एंड ये डेवलपर जो थे ये नॉन डेवलपर थे या ये फर्स्ट टाइम डेवलपर थे? तो आप कैसे कन्विंस हुए थे इस प्रोजेक्ट में लेने के लिए? उस समय में जब कस्टमर, आज की भी बात है वही, व्हेन वी कस्टमर्स स्टार्ट ऑन अ प्रोजेक्ट तो वी सी द एडवर्टाइजमेंट लार्जली, और उस समय इसकी एडवर्टाइजमेंट काफ़ी थी मार्केट में और ये वन ऑफ द नोन फेसेस थे मार्केट में, नॉट एज बिल्डर बट एज अ प्रोजेक्ट। तो चूंकि चार पांच प्रोजेक्ट, सात प्रोजेक्ट मैंने देखे थे, उसमें ये भी काफ़ी प्रोमिनेंट था, तो मैंने इसको चुना अपने डायनेमिक्स के हिसाब से, लोकेशन, कॉस्ट एंड अदर फैक्टर्स। और आपने इस प्रोजेक्ट में कितने साइज का अपार्टमेंट लिया? लगभग क्या प्राइसिंग थी उस टाइम पे? मैंने लिया था 2100 स्क्वायर फीट का फ्लैट लिया था एंड इट वाज वेरी बिग एज पर दोज डेज। आजकल तो बड़े बड़े साइजेस आ रहे हैं और उस समय की रेट जो थी वो 3800 पे मुझे पड़ी थी ये एंड पर स्क्वायर ओवरऑल फीट। टिकट प्राइस क्या थी? 74 लाख और 75 लाख वाज व्हाट हमने सोचा था कि सो इसका आएगा। 2012 का 70 लाख तो आज के 3 साढ़े 3 करोड़ के बराबर हो जाता है। सो बिल्कुल, यू मेड अ वेरी बिग इन्वेस्टमेंट। वेरी बिग। ये प्रोजेक्ट जब आपने इन्वेस्ट किया था तो आपको क्या कमिट किया गया था कि कब तक ये प्रोजेक्ट तैयार हो जाएगा? ये सारे प्रोजेक्ट्स में उस समय यही बात होती थी कि 3 साल के अंदर में दे देंगे। नॉर्मली कस्टमर सोचता है 3 नहीं तो 3.5, 4 साल, यही प्रॉमिस किया गया था। तो मेरे मन नज़र में थी कि ये प्रोजेक्ट लगभग 15 नहीं तो 16 में मुझे मिल जाएगा। और तो जब आपको पहली बार कब लगा कि ये प्रोजेक्ट आपको टाइम पे नहीं मिलने वाला? तो इसके लगभग 5-6 इंस्टॉलमेंट रेगुलरली आते रहे। उस 5-6 इंस्टॉलमेंट के बाद 2-3 इंस्टॉलमेंट्स में गैप बढ़ने लगा, तो दैट रेज्ड अ रेड फ्लैग। मेरे मन में ये बात आई कि ये लेट हो रहा है, लेकिन मैंने सोचा चलो कंस्ट्रक्शन की बात है, होता है, इश्यूज हैं। बट जब तीसरा या चौथा डिले हुआ उसके बाद इनडेफिनिट हो गया डिले, तब मैंने बिल्डर से बात किया जो उनकी ऑफिस थी, उन्होंने कहा कि नहीं कुछ इश्यूज हैं उसको हम कर रहे हैं सॉर्ट आउट। फिर एक आध इंस्टॉलमेंट फिर आया उसके बाद, वो भी दिया बट वो काफ़ी बाद आया। उसके बाद फिर इंस्टॉलमेंट्स बंद हो गए और काफ़ी लंबे समय तक बंद रहे। मैं बात करता था उनके ऑफिस में तो वो ऑफिस से भी वो कोई क्लैरिटी नहीं मिलती थी, और इवेंचुअली जब ये बहुत लंबा हो गया तो मैं साइट पे गया। साइट पर मैंने देखा, मैं पहले भी साइट पे कभी कभी जाता था, तो बिल्डिंग उसी फ्लोर पर थी, 6th फ्लोर या 5th फ्लोर पे थी और कुछ उसमें आगे मूव नहीं हुआ था। उसके बाद कुछ लोगों से इंटरेक्शन हुआ और तब पता चला कि प्रोजेक्ट जो है वो लिम्बो में है। फिर कंपनी से भी एक लेटर आया कि हमारा जो है कुछ इंटरनल इश्यूज हैं, आप घबराइए मत, आपका प्रोजेक्ट मिल जाएगा। वो लास्ट लेटर था कंपनी से, उसके बाद फिर कुछ हुआ नहीं, फिर मैटर जो है वो चली गई लिक्विडेशन में। सो क्या आपने उस दौरान अपने प्रॉपर्टी ब्रोकर को कांटेक्ट किया जिसने आपको ये घर दिलाया था और आपको विश्वास दिलाया था कि डेवलपर अच्छे हैं और प्रोजेक्ट आपको टाइम पे मिल जाएगा? उन्होंने आपको कुछ सपोर्ट किया या क्या बताया ब्रोकर ने? हाँ, तो ब्रोकर को तो मैंने डेफिनेटली कांटेक्ट किया था बिकॉज आफ्टर ऑल वही मेरे लिए फेस थे इनके साथ, बिल्डर्स के साथ। उन्होंने 2-3 बार फ़ोन भी उठाया, आश्वासन भी दिया, लेकिन जब उसको मैंने ज़्यादा फिर बाद में, क्योंकि आश्वासन का कोई आउटकम नहीं निकल रहा था, तो इसके बाद जब ज़्यादा चेज़ करना शुरू किया तो नेचुरली वो ब्रोकर समझ गया कि अब जो है उसके पास कोई जवाब था नहीं, और देयर आफ्टर ही स्टार्टेड टेकिंग कॉल्स एट अ लेसर फ्रीक्वेंसी एंड अल्टीमेटली ही डिड नॉट टेक कॉल एंड कुछ दिन के बाद तो नंबर भी चेंज हो गया। एंड जब आपने ये अपार्टमेंट खरीदा था इनिशियली क्या चेक्स एंड बैलेंसेस कुछ आप देख रहे थे उस टाइम पे, जैसे कि आप प्रोजेक्ट पे विजिट कर रहे थे इनिशियली जब प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था और आपने खरीदा था, टू सी कि क्या हो रहा है साइट पे, कंस्ट्रक्शन हो रही है या नहीं हो रही है? यू वर वेटिंग फॉर द प्रोजेक्ट टू बी डिलीवर्ड और डिड यू डू एनी मॉनिटरिंग योर सेल्फ? हाँ, तो इसका समीर दो पार्ट में आंसर दूंगा मैं, कि एक शेड से दूंगा एक्चुअली इसका आंसर। जब शुरू में प्रॉपर्टी लिया तो सबको इंटरेस्ट रहता है, एक दो बार गया भी, साइट पे भी देखा, उसके बाद सब चीज़ ठीक चल रहे थे, इंस्टॉलमेंट्स भी आ रही थी, तो चूंकि इंस्टॉलमेंट्स रेगुलर पीरियोडिसिटी पे आ रहे थे तो
ऑब्वियसली लगा कि प्रोजेक्ट ठीक चल रहा है, तो देखने नहीं गया। उसके बाद जब प्रोजेक्ट डूबने लगी तो फिर उस समय देखने लगा और फिर फाइनली डूब गई, तो उसके बाद फिर उसको देखना बंद कर दिया। वो एक शेर सुना दूं, हाँ जी बिल्कुल। तो वो शेर है आई थिंक शकील बदायूं का है कि जब कश्ती साबितो सालिम थी, साहिल की तमन्ना किसको थी। और अब ऐसी शिकस्ता कश्ती पर साहिल की तमन्ना कौन करे। वाह, तो ये वेरी वेल सम्स अप दी सेड। होल इशू। यस, आपने बताया कि जब इंस्टॉलमेंट्स डिले होने लगी तब आपको थोड़ी शंका हुई कि शायद कुछ गड़बड़ है। वो शंका हो जाने के बाद आपने क्या स्टेप्स लिए तब? जब वो शंका हो गई तो फिर मैं एज आई सेड पहले तो ब्रोकर को कांटेक्ट किया। ब्रोकर से नहीं मिला, उससे पहले मैंने बिल्डर से भी पूछना शुरू कर दिया था कि इंस्टॉलमेंट क्यों नहीं आ रहे हैं। वहाँ से भी फिर फाइनल लेटर आ गया था। उसके बाद मैं चला गया साइट पे, साइट पर भी कुछ नहीं हुआ। चलते हैं, आपने कस्टमर्स को कैसे कांटेक्ट किया? आपको कैसे पता चला कि कौन कस्टमर्स थे जिन्होंने इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया था आपकी तरह? हाउ डिड यू गेट टू नो अबाउट देम? सो व्हेन आई स्टार्टेड इनिशियली इन्वेस्टिंग इन द प्रोजेक्ट, तो जब एक प्रोजेक्ट चलता है तो जनरली दो चार लोग आपस में संपर्क में रहते हैं। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल होता होगा, बट नॉर्मली कंप्लीट आइसोलेशन में कोई लेता नहीं है। यू गो थ्रू रेफरेंसेस। सो आपने बिल्डर्स की तरफ कब अलार्म्स रेज करने शुरू किए और कब आपको लगा कि आपको कुछ सीरियस एक्शन लेना चाहिए थ्रू दी एसोसिएशन और थ्रू योरसेल्फ? ये लगभग एक साल का पीरियड हो गया था जब ये पता चल गया था कि अब इसमें कुछ होने वाला नहीं है। फिर मैंने कस्टमर्स से बात करना शुरू किया, फिर कस्टमर्स का एसोसिएशन बना, उस एसोसिएशन को ज्वाइन किया, और फिर एसोसिएशन पे जो भी अपडेट्स आते थे आई वॉज जस्ट अ नेचुरल फॉलोअर लाइक एवरीवन, बिकॉज आई वॉज नॉट रनिंग द शो ऑफ द एसोसिएशन। तो 2012 से 2015 तक का टाइम था कंप्लीट करने के लिए, ये तो 13 में ही पता चल गया था, आपको 13 में पता चल गया 13 था या कि 14 रफली, बहुत लंबा टाइम हो राइट। गया। तो उसके बाद आपने क्या किया? उसके बाद तो एसोसिएशन ज्वाइन किया, फिर अच्छा, एसोसिएशन पे छोड़ दिया कि एसोसिएशन सब कुछ करेगी। एसोसिएशन से ये पता चला कि कुछ एक्शंस हो रहे हैं, बिल्डर्स उसमें कुछ ला रहे हैं प्रपोजल। उसको होते होते 4-5 साल हो गया, फिर वो एक, नहीं बट ये 4-5 साल तो बहुत लंबा पीरियड है। हाँ तो आपने बिल्कुल एसोसिएशन पे छोड़ दिया 4-5 साल बिल्कुल सालों के लिए? एसोसिएशन पे ही छोड़ दिया, बिकॉज अब हम सारे लोग, मैं अकेला नहीं था, इसकी स्ट्रेंथ थी एसोसिएशन की कि सब लोग एक साथ हैं और सब लोग इसको मिलकर करेंगे। और होप्स आते थे, जो एसोसिएशन रन कर रहे थे वो कहते थे, बुलेटिन्स भी आते थे, और अल्टीमेटली एक स्कीम भी आई, बट फिर भी कुछ नहीं हुआ। पहले डेवलपर की तरफ चलते हैं। सो 2014-2015 में जब आपने डेवलपर के दरवाजे खटखटाए तो उसने आपको क्या प्रोमिसेस किए या क्या बोला? तो डेवलपर की तो ऑफिस से बात होती थी, डेवलपर से तो बात नहीं होती थी, उनके जो स्टाफ थे उनसे बात होती थी। वो स्टाफ एज आई सेड वो बोलते थे कि अब हो रहा है, काम हो रहा है, बिकॉज इट ऑल स्टार्टेड विद इंस्टॉलमेंट गेटिंग डिलेड एज आई सेड अर्लियर। और वो लेट होते होते फाइनली उनके ऑफिस में उन्होंने लास्ट एक लेटर दिया था जो था कि हमारे यहाँ इंटरनल कुछ प्रॉब्लम है, हम इसको सॉर्ट आउट कर रहे हैं, आपको मिलेगा। और ये कब था? ये था आई थिंक 2014 की बात है। अच्छा, उसके बाद आई थिंक वो ऑफिस बंद हो गया, फिर हमारा कोई भी इंट्रैक्शन बिल्डर्स के साथ नहीं था, आइदर डायरेक्टली और थ्रू देयर ऑफिस। सो हाउ मच टाइम डिड यू टेक एज एन एसोसिएशन टू कम टू द कंक्लूजन कि आपको कोर्ट जाना चाहिए या आपको क्या लीगल एक्शन लेना चाहिए? कितनी देर और आपने वेट किया डेवलपर्स के साथ कॉन्वर्सेशंस में, कम्युनिकेशन में, निगोसिएशंस में? हाउ मच टाइम डिड दैट टेक एंड व्हाई डू यू थिंक द एसोसिएशन कुड नॉट मेक दैट काइंड ऑफ हेडवे? सो एसोसिएशन में जब ज्वाइन कर लिया तो लीगल ही प्रोसेस इसका था, इट इज़ अ नेचुरल आउटकम। तो एसोसिएशन ने सबके बिहाफ पे लीगल एक्शन लिया। तो लाइक एज इट हैपेंस इन इंडिया, हमने भी सोचा कि ठीक है 1 साल 2 साल, और 2-3 साल जब एसोसिएशन नहीं करती थी तो ग्रुप पे एजिटेशन भी होते थे, लोग बोलते भी थे, और एसोसिएशन के जो रनर्स हैं वो एश्योरेंसेस भी देते थे। देन सम एक्शन टुक प्लेस, कोर्ट से कुछ डिसीजंस आए और कुछ उस पर फाइनल एक्शन भी हुआ। तो आप कोर्ट पहली बार कब गए? मैं कोर्ट नहीं नहीं, गया, एसोसिएशन। एसोसिएशन मुझे लगता है 2013 में या 14 में चली गई थी कोर्ट में। एसोसिएशन प्रोएक्टिव कब होना शुरू हुई ताकि थोड़ी स्पीडी जस्टिस मिल सके या
इट इज़ टिपिकली कोर्ट्स पे तारीख पे तारीख पे तारीख वो ही मिलती रही जैसे सबको मिलती है। तो एसोसिएशन ने जो शुरू में काम किया, आई थिंक दे वर ऑल्सो फाइंडिंग द वे इन द इनिशियल स्टेजेस, और उसके बाद जो केसेस वगैरह हुए तो बिल्डर्स फाइनली दे केम अप विथ अ स्कीम, और वो स्कीम आने के बाद वी थॉट कि प्रोजेक्ट अब दोबारा आगे बढ़ेगी, बिकॉज उसके लिए नया डेवलपर ले आए थे बिल्डर्स, बट दिस ऑल्सो टुक अराउंड आई थिंक 3-4 साल तो लग ही गया, विच इज़ अ ह्यूज टाइम। बिकॉज मैं समीर समझता हूँ कि घर का केवल एक पोजीशन हो जाना 10 साल 15 साल में बात नहीं होती है, तो वो तो चला गया, एंड आई से दिस फॉर ऑल द कस्टमर्स ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो सब्सिक्वेंटली जब होप जगा और नया डेवलपर आया और लगा कि अब ये बनेगा, तो उसके बाद भी ये 2020 की बात है और आज हम बैठे हैं 2024 में, 4 साल उसमें भी हो गए, तो टोटल 12 ईयर्स में एक बिल्डर फेल हुआ, फिर दूसरा जो डेवलपर आया वो भी फेल हुआ, एंड वी आर स्टिल स्टेयरिंग इन टू द ब्लैंक। सो व्हाट डू यू थिंक वर द शॉर्टकमिंग्स ऑफ द एसोसिएशन फर्स्ट एंड देन वी विल कम टू व्हाट द शॉर्टकमिंग्स वर ऑफ द होल सिस्टम। ओके, सो एसोसिएशन मैं फील करता हूँ, फर्स्टली एसोसिएशंस जो बनते हैं ना, तो इनिशियली दे स्टार्ट इन द राइट स्पिरिट, बट अल्टीमेटली मुझे लगता है कि पर्सनल बायसेस क्रीप इन, परहैप्स पर्सनल इंटरेस्ट ऑल्सो क्रीप इन, एंड इन दोनों के चलते चीज़ें ठीक से स्टेयर नहीं हो पाती हैं। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है और मैं और भी ऐसे एसोसिएशन से बता रहा हूँ। तो एंड देन वो जो है सिस्टम डेमोक्रेटिक नहीं रह पाता है, बिकॉज क्या होता है कि जो लोग लीड करते हैं उनमें बहुत ज़्यादा ट्रस्ट बन जाता है मेजॉरिटी का, एंड देन इफ समबडी वॉन्ट्स टू गिव अ डिफरेंट वॉइस और अ न्यू आइडिया और अ न्यू थॉट, तो आई विल कॉल देम व्हाट्सएप बाउंसर्स, उनमें कुछ आ जाते हैं और वो डेटर कर देते हैं न्यू थॉट्स, न्यू आइडियाज, न्यू सजेशंस को, और इस तरह से एसोसिएशन पे एक मोनोपोली बैठ जाती है और वो लोग फिर अपने पर्सनल बायस या इंटरेस्ट पर उसको चलाते हैं, एंड इट इज़ नेवर अ वेरी इन्फॉर्म्ड डिसीजन, और वही चीज़ इसमें भी हुआ इज़ माई रीडिंग ऑफ इट। बट अल्टीमेटली वेन समथिंग डज नॉट मूव फॉरवर्ड, तो एंड वेन अ न्यू डेवलपर हैज़ ऑल्सो कम, देन वी होप कि चीज़ें बढ़ेंगी, एंड आई थिंक इसमें स्पेशली द्वारका एक्सप्रेस वे में जो हमारा प्रोजेक्ट है वो फाइनेंशली बहुत वायबल है, तो जो इतना फाइनेंशली वायबल है, रेट्स बहुत बढ़ गए हैं, मैंने आपको बताया 3800 में मैंने लिया था, आज द्वारका एक्सप्रेस वे में 15,000 एवरेज चल रहा है, तो वाई शुड इट नॉट बी पॉसिबल, कोई डेट तो है नहीं उस पर। ये जो प्रॉब्लम है बहुत बड़ी है और लगभग 4.5 लाख लोग हैं जिनको ऐसे घर नहीं मिले हैं, एंड मोस्ट केसेस में ये हुआ है that the developer has not been able to execute the project because of vested interests, could be greed to buy more land banks or diversion of funds. आपके project में भी आपको लगता है ऐसा कुछ हुआ? हाँ, because financial viability क्यों खत्म हुई, जब हम सब पैसा दे रहे थे, हम उसके installments pay कर रहे थे, तो ये project क्यों चला गया लिम्बो में? तो obviously कहीं ना कहीं तो कुछ हमें रहा है तभी ये गया है। अच्छा, एक और बात पूछनी है मुझे कि आपके कितने कस्टमर्स थे जिन्होंने ये फ्लैट्स अंडर कंस्ट्रक्शन एट द टाइम ऑफ लॉन्च लगभग ले लिए थे इन द फर्स्ट 6 मंथ्स? ये जो प्रोजेक्ट है ये लगभग 11 एकड़ का प्रोजेक्ट है और इसमें 550 के करीब कस्टमर्स थे। तो 550 कस्टमर्स थे जो ऑलरेडी घर खरीद चुके थे, और एसोसिएशन को कितने लोग ड्राइव कर रहे थे उसमें से? एसोसिएशन को अगर मुझे आप पूछेंगे, भले ही देर वॉज अ कोर कमेटी इन द एसोसिएशन, बट मैंने उनको ग्रुप पे उतना एक्टिव नहीं देखा, मेरी नज़र में सिर्फ 2 थे और वही 2 चला रहे थे, अभी भी चला रहे हैं। और जो आपने पैसे जुटाए लीगल सिस्टम में लॉयर्स हायर करने के लिए एंड टू डू अदर थिंग्स, वो कैसे कलेक्ट कर पाए? वो प्रोसेस ईजी था या डिफिकल्ट था टू कलेक्ट मनीज फ्रॉम 500 पीपल? वो उतना डिफिकल्ट नहीं होता, बिकॉज होम बायर जो है ना समीर, वो बड़ा डिस्ट्रेस्ड और बड़ा ही गलेबल कम्युनिटी होता है, तो इनफैक्ट बिल्डर्स भी एट वन स्टेज होम बायर रहते हैं और वहाँ पे उनकी भी यही हालत रहती है, ये भी मैंने देखा है। तो होम बायर जब उस डिस्ट्रेस से गुजरता है और जब कोई उसमें आता है आगे इनिशिएटिव लेकर लीड लेता है, तो होम बायर का ट्रस्ट उसमें बहुत कम्प्लीट होता है, बिकॉज यू नो ही इज लुकिंग एट हिज लाइफ सेविंग एंड समबडी इज सेइंग दैट लुक आई विल सेव इट फॉर यू, तो उसका ट्रस्ट कम्प्लीट होता है और वो जो भी मांगता है
इन टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशंस वो लोग दे देते हैं, देर मे बी एक्सेप्शंस बट लार्जली लोग दे देते हैं, एंड देन द एसोसिएशन टेक्स इट फॉरवर्ड. उसके लिए अगेन होम बायर्स आर वेरी ऑब्लाइज्ड. राइट, आपने बताया था कि आपने होम लोन लिया, सो हाउ डिड दैट इफेक्ट यू फाइनेंशियली, बिकॉज यू वुड हैव टेकन अ होम लोन, देयर वुड बी ईएमआईज ऑन दैट, एंड यू वुड बी एक्सपेक्टिंग टू गेट द हाउस इन अ सर्टन पीरियड ऑफ टाइम, सो वेदर यू वुड मूव इनटू इट और वेदर यू वुड रेंट इट आउट, हाउ मच डिड इट इम्पैक्ट यू फाइनेंशियली? सी, सो व्हेन वी टेक होम लोन लाइक इन ऑल केसेस, तो आदमी होम लोन अपनी कैपेसिटी के लिमिट पर ही लेता है ऑलवेज. कोई भी जनरली खास करके घर का जो मामला है, होम लोन की हम बात कर रहे हैं, तो यू आर ऑलवेज स्ट्रेच्ड बिकॉज हाउसेज हम लोग स्ट्रेच में ही लेते हैं. जो मैक्सिमम लिमिट होती है वही वही लिमिट पर पहुँच के घर खरीदते हैं, तो नेचुरली उसका अमाउंट भी ज़्यादा होता है, उसका ईएमआई भी ज़्यादा होता है, और देयर फोर जो सैलरी आ रही है फॉर अ सैलरीड पर्सन उसका मेजर कॉम्पोनेंट होता है. तो दैट स्ट्रेस, फाइनेंशियल स्ट्रेस बिल्ड्स अप इन एवरी आस्पेक्ट ऑफ योर डोमेस्टिक अफेयर, और वो जब घर नहीं मिलने लगता है वो स्ट्रेस यू आर एबल टू टेक बिकॉज यू हैव अ होप दैट यू विल गेट अ हाउस. अल्टीमेटली यू आर टेकिंग इट फॉर एन एंड विच इज़ वेरी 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 एस्पिरेशनल एंड इवन नीड बेस्ड, बट वो जब नहीं होता है तो यू कैन अंडरस्टैंड कि योर मनी इज गोइंग फॉर समथिंग दैट इज नॉट गोइंग टू कम. Do you know of any cases within your association of the people who bought who really suffered very badly? Many. I can undergo their emotion even while I'm talking to you. Right. There have been people who have waited and who have died. They did not see their property. So many people just went out of this earth in the hope that this will be sorted out. So that is one. And for this, I blame everyone. Whosoever is connected, all stakeholders, even the customers. To a certain extent, because they are not united in their action, they are not focused about it. And do you think that there should be some kind of a service or a body that should guide customers on the progress of developers? Would you, if there was something like that existed, would you have benefited from that? Yeah, so I'll give you an analogy. Like those of us who want to get into equities and are not very well versed with equities, we go to mutual fund houses. They are the professionals who take the decision of investment and also exit for us, and we pay them a certain charge, and still we get a very good handsome return. At least my experience with mutual funds has been very good. So to that extent, even in the realty sector, a professional agency which tells you where to exit, when to exit, before exiting, when to enter, where to enter, how to enter, and then if the things go wrong, then an early warning system wherein they tell you, like it happens in the share market, when to exit. It would be a very, very noble thing for this particular sector. So where would you tilt that time? Because you are emotionally invested, financially invested, but at the same time, there could be certain biases. So what would your judgment be at that time? Yeah, so biases will be there because after all, somebody would have already gone into the investment, maybe 30%, 40%, and it in reality turns into lakhs. It's not like share market. But then I will answer this in two parts. If the advisor is someone which is a very authenticated advisor, very well established in the market, and through whom I purchased, and it's the same advisor now telling me that now is the time to exit, and that advisor is giving me the reasons for that exit, the evidences. For example, the documents showing the financial state of the builder. So whatever logic he gives, if that logic is convincing based on evidences and he's well established in the market, then I would rather cut my losses than go with the losses. जैसे आपने कहा, आपको judicial system में 7 से 10 साल अभी तक लग चुके हैं. What do you think the reasons are for the judicial system taking so much time for a resolution? Sameer, I feel jo judicial system hai uske paas property ke alawa bahut sare cases hain, aur jo density hai population aur jo hamari vyavastha hai dono mein samanvay nahi hai. To for example 4 crore to cases pending hai court mein and every year it increases. जो बैकलॉग है वो बढ़ता ही जा रहा है. प्रॉपर्टी अलोन हैज़ 77 लाख
केसेस पेंडिंग, और हर केस के डिस्पोजल में यू हैव सीन माय एग्जांपल, 7-8 साल तो मुझे ही हो गए, तो कैसे ये रिजॉल्व होगा? ये रिजॉल्व हो ही नहीं सकता है, वो इक्विपमेंट वो मशीनरी है ही नहीं जो इस चीज़ को डील कर सके। एंड कस्टमर्स को आज कुछ रिलीफ लगता है कि अब रेरा आ गया है 2016-17 में, एंड रेरा कैन प्रोवाइड अ लॉट ऑफ रिलीफ एंड हेल्प इन दिस एरिया। व्हाट डू यू थिंक, एज रेरा विल रेरा बी एबल टू डू दिस जॉब प्रॉपरली? आई थिंक रेरा इज़ अ गुड डेवलपमेंट, बट देर आर गैप्स इवन नाउ। फर्स्टली रेरा ने जो में क्या है कि कंप्लायंसेज हैं, बट बिल्डर्स आर स्टिल फ्लॉन्टिंग दोज कंप्लायंसेज। ऑफकोर्स देर इज़ अ चेक बिकॉज एटलीस्ट अ रूल हैज बीन फ्रेम्ड, बट दोज कंप्लायंसेज आर नॉट बींग अधेयर टू बाई द बिल्डर्स, एंड रेरा इज नॉट अ मॉनिटरिंग एजेंसी। अल्टीमेटली रेरा कम्स इन टू पिक्चर वंस द क्राइम हैज हैपेंड, and once that happens then you are again back into that legal loop that we have just discussed. Right. Where do you see a solution with respect to your project? How do you see your project finally getting completed, even though you say it has become financially viable, right? A new developer also came in, and still there is no movement. और आपको 10 साल हो ही गए हैं, तो आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है कि कब तक आपको यह घर मिल पाएगा? इसमें मैंने एक सजेशन दिया था, और ये मैं कई लोगों के मन की बात बता रहा हूँ। जो नया डेवलपर है वो अपना एक फिर से प्रपोजल लेकर आ गया, प्रपोजल तो पहले ही सेट हो गया था तभी वो आया था। अगेन न्यू थिंग्स आर बीइंग इंट्रोड्यूस्ड, अब नया डेवलपर अगेन लोगों से पैसे मांग रहा है। मेरा ये कहना है कि पैसा अगर देना पड़े या ना देना पड़े, रीसेल हो, बायबैक हो, जो भी फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स अब दोबारा इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, दे शुड बी बेस्ड ऑन सम फैक्चुअल ऑडिट। इट कैनॉट हैपन कि कोई आर्बिट्रेरली कुछ पैसा मांग ले और चूंकि हम डेस्परेट हैं घर लेने के लिए तो हम उसको दे दें। अगर ज़्यादा हो तो ज़्यादा भी ले लें, अगर प्रोजेक्ट की वैसी वायबिलिटी है ही नहीं और इट रिक्वायर्स मोर फंडिंग, देन फाइन, वी आर रेडी टू गिव। बट इट शुड नॉट हैपन दैट यू टेल मी अ फिगर बट यू डोंट गिव मी द बेसिस बिहाइंड दैट फिगर। तो अल्टीमेटली सम इन सम वे दिस नीड्स अ मोर डिस्पैशनेट एंड अ मोर ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। Do you think there should be a third party in this system also to do the project monitoring and do the checks and balances of how much money is going and where it is being utilized, other than the banks and other than the judicial system? Because they both have failed. If you look at from a housing finance perspective, customer ko loan bank deta hai aur bank customer ke piche jata hai, right? Yes. Agar aap wo loan nahi chukayenge तो बैंक आपका सिबिल खराब कर देगा, राइट? प्रॉपर्टी उसको मिले ना मिले वो बात की बात है। दिस वुड बी अ गुड स्टेप बिकॉज जो लीगल प्रोसेस है, लीगल प्रोसेस बहुत ज़्यादा एविडेंस बेस्ड है और बहुत ज़्यादा लॉन्ग पीरियड में आता है। इसमें इफ देर इज समथिंग विच इज़ अ सेमी लीगल काइंड ऑफ थिंग, सम एजेंसी विच हैज़ दैट काइंड ऑफ एनफोर्समेंट पावर, तो ये अच्छा रहेगा कि वो लोगों के, दोनों बिल्डर्स और कस्टमर्स के बीच में आकर इन सम वे एक आर्बिट्रेशन करे और चीज़ों को ट्रांसपेरेंटली रखे। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस एंड शेयरिंग योर जर्नी विद अस। वी रियली होप कि आपको जल्दी से जल्दी आपका ये घर मिल जाए, कोई रेजोल्यूशन हो जाए, एंड बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू समीर, थैंक यू, एंड आई एम वेरी श्योर जो ये सब कवरेज है, दिस विल हेल्प पीपल नेविगेट देयर वे, एंड समथिंग कम्स अप टू एक्चुअली हेल्प पीपल यू नो गेट आउट ऑफ डिस्ट्रेस्ड प्रॉपर्टीज in a more flexible manner.